हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल मेडिसिन एंड क्लिप्स। आज अपन देखने वाले अबाउट द्वारा मैन्युफैक्चर की जाने वाला फेंसरडील डीएक्स सायरप। तो इस सायरप का इस्तेमाल किन समस्याओं में किया जाता है, साथ ही इसका कॉम्बिनेशन और इसका कंटेंट, इसके यूज़ सब कुछ देखते हैं। तो सबसे पहले देखा है इसका कंटेंट, तो इसके अंदर होता है डेक्स्ट्रोमेथार्फिन हाइड्रोब्रोमाइड, इसके अंदर होता है 10 mg के अंदर, और क्लोरोफिलेरामाइन मिलिएट इसके अंदर 2 mg में पाया जाता है, जो कि सूखी खांसी के लिए बहुत ही असरदायक या आरामदायक है। सूखी खांसी, गले में खराश हो, गले की वजह से गले में दर्द या गले में चुभन जैसा हो, इन समस्या में इसका यूज़ किया जाता है। और ये 76 रुपये में आपको 60 ml मिल जाती है। इसको आप यूज़ करके देख सकते हैं।